ब्रिटिश कोलंबिया के फार्मर्स खेती करने के लिए हेलीकॉप्टर्स का इस्तेमाल करते हैं। अब आप सोच रहे होंगे ऐसी कौन सी फसल है जो ट्रैक्टर से नहीं हो सकती, हेलीकॉप्टर्स का यूज करते हैं, या फिर इन लोगों के पास ज्यादा पैसा है। देखिए बात क्या है कि ब्रिटिश कोलंबिया में चेरी की फसल की जाती है। अरे वही चेरी जिसको हम अपने केक या पेस्ट्रीज पे डालते हैं, और ये बहुत ही ज्यादा महंगी होती है क्योंकि चेरी की फसल बहुत जल्दी खराब हो जाती है। जरा सी बिन मौसम बरसात होती है और चेरी की फसल भीग जाती है, जिससे वो कुछ ही घंटों में सड़ना शुरू हो जाती है, किसी काम की नहीं रहती। तो चेरी को सड़ने से रोकने के लिए बारिश बंद होते ही उसको सुखाना पड़ता है, और जब हेलीकॉप्टर्स के पंखों से तेज हवा इन पे पड़ती है तो पानी दूर हट जाता है और चेरी सूख जाती है। इसीलिए कोलंबिया के फार्मर्स हेलीकॉप्टर्स का इस्तेमाल करते हैं। थैंक यू।